हाय गाइस, वेलकम बैक टू फैक्टिक 14। सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को और जो बेल आइकन है उसे दबाइए ताकि जितने भी फैक्टिक 14 के नोटिफिकेशंस या अपडेट्स हैं वो आपको मिल सके। तो मेरे पास जैसा आप देख सकते हो कुछ मैजिक पॉप्स हैं। तो ये कुछ इस तरह से दिखते हैं। तो बहुत ही छोटे छोटे रहते हैं। तो इसे जब आप नीचे फेंकोगे तो ये ऑटोमेटिकली आपका फटकर साउंड करेगा। अभी देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ। तो बस मेरे पास कुछ 50 या 60 इस तरह के पॉप्स हैं। तो एक एक करके हम पूरा कंटिन्यूसली इस वीडियो में फोड़ते हैं ताकि आपको बहुत ही सुकून मिले ये आवाज़ सुनकर।